ફિલ્મના ડિરેક્ટર સંજય સોનાર અને તેમની કલાકારોની ટીમ સમગ્ર ફિલ્મનું શૂટિંગ ફક્ત અંકલેશ્વરના વિવિધ લોકેશન્સ પર કરવાના છે આ નિર્ણય પાછળનું એક મુખ્ય કારણ એ છે કે ફિલ્મના પ્રોડ્યુસર પોતે અંકલેશ્વરના વતની છે અંકલેશ્વરની પસંદગીનું કારણ પ્રોડ્યુસરે જણાવ્યું હતું કે તેઓ અંકલેશ્વરના કુદરતી સૌંદર્ય અને વાતાવરણથી અત્યંત પ્રભાવિત થયા છે તેમણે વિશેષ રૂપે અંકલેશ્વરવાસીઓના સ્વભાવની પ્રશંસા કરતા કહ્યું કે અંકલેશ્વરના લોકો ઘણા નિખાલસ અને સહકારી છે આ સહકાર અને સ્થાનિક વાતાવરણની સરળતાને કારણે જ ટીમે આખા પ્રોજેક્ટ માટે અંકલિશ્વરની પસંદગી કરી છે આ મર્ડર મિસ્ટ્રી ફિલ્મને વધુ ધારદાર બનાવવા માટે જાણીતા ક્રિએટિવ ડિરેક્ટર કૃણાલ કોહલી પણ આ પ્રોજેક્ટમાં ડિરેક્ટર સંજય સોનાલને માર્ગદર્શન આપી રહ્યા છે કૃણાલ કોહલી સહિત અન્ય દિગ્દર્શકો પણ આ ફિલ્મને શ્રેષ્ઠ બનાવવા માટે મદદ કરશે આ ફિલ્મનું શૂટિંગ શરૂ થઈ ગયું છે અને સ્થાનિક કલાકારો તેમજ લોકોમાં પણ આ પ્રોજેક્ટને લઈને ભારે ઉત્સાહ જોવા મળી રહ્યો છે आशा कि फिल्म सिनेमा मैप पर एक नवीख आप यहाँ पे बॉम्बे से बहुत सारी मतलब हम लोग कास्ट से लेके बाकी के जितने भी लोग हैं सब लोग बॉम्बे से हैं लेकिन पूरा का पूरा 90 परसेंट शूट हम लोग करने वाले हैं अंकलेश्वर अच्छा ये उद्योग नगरी अंकलेश्वर से जी इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ है खास करके एशिया की नंबर वन इंडस्ट्री है कैसा लगा यहाँ पे आप सबको पहले तो आकर के अंकलेश्वर में आने का मतलब एक रीजन ये भी है कि हमारे प्रोड्यूसर जो है वो अंकलेश्वर से है दूसरी बात यह है कि इंडस्ट्रियल एरिया होने के साथ साथ यहाँ के लोग बहुत ही अच्छे है और बहुत ही स्वीट है जिनसे कनेक्ट होने के बाद हमें लगता है कि यहाँ पे हम लोग जो काम करने आए हैं जो शूट करने आए हैं वो इजीली हम लोग कर पाएंगे अच्छा एक मूवी का थीम क्या है मर्डर मिस्ट्री हाँ इट्स अ मर्डर मिस्ट्री ये एक आ, कहानी है जिसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ मर्डर होते हैं और उसके पीछे पुलिस लगती है कि आखिर में कातिल है कौन अच्छा खास करके इनके जो डायरेक्टर्स हैं वो करे कुणाल कोहली जी बड़े डायरेक्टर हैं कुणाल कोहली जी क्रिएटिव डायरेक्टर है इसमें आ, मैं संजय सोनार इस फिल्म का डायरेक्टर मेरे साथ नितिन वाघ जी है जो इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे और आ, हमारी जो फिल्म है उसको दीपक जी है जो प्रोड्यूसर है रवि जी प्रोड्यूसर है सोनम जी प्रोड्यूसर है आ, एक्टर में आ, फ्रेडी दारु वाला जी है उसके बाद आ, हमारे फरनास जी है विद्या मालवाड़े जी ने और इवन उसी में एक रोल जो है वो कुणाल कोहली जी भी कर रहे हैं गुजरात की कौन सी कौनसी कौनसी याद इसमें गुजरात की यादें मतलब हम लोगों ने स्पेशली यही सोचा है कि इंडस्ट्रियल एरिया है यहाँ पर ऐसा कुछ हो सकता है क्या सबसे पहला तो क्वेश्चन यही है जी। तो और दूसरा अंकलेश्वर में शूट करना आज तक कोई भी बॉलीवुड फिल्म अंकलेश्वर में शूट नहीं हुई जो हम लोग अभी कर रहे हैं और इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे एक अलग माहौल हम लोग दिखाना चाहते हैं हमें जो चाहिए स्क्रिप्ट के हिसाब से वो सब कुछ अंकलेश्वर हाँ, अंकलेश्वर जो है वो स्पेशली इसी स्टोरी का पार्ट है हमारा मतलब फिल्म में वही है अंकलेश्वर में ही हम लोग शूट कर रहे हैं ऐसा नहीं है कि अंकलेश्वर में अलग से शूट कर रहे हैं अंकलेश्वर ही फिल्म में थैंक यू सो मच